पक्षी इस दुनिया का एक ऐसा जीव है जो सभी को अपनी ओर आकर्षित करता है क्योंकि ये बेहद ही खूबसूरत होती है। लेकिन इस प्रकृति में कुछ प्रजाति ऐसी भी है जिन्हें देखकर चेहरे की हवा उड़ जाती है। तो चलिए जानते हैं दुनिया के कुछ डरावनी पक्षी के बारे में। नंबर 1, शूबिल। पूर्व मध्य अफ्रीका का सूडान और जम्बिया में पाए जाने वाला ये पक्षी हद से ज़्यादा बड़ी चोंच है और जब भी ये पक्षी अपना मुंह खुलता है तो और भी ज़्यादा भयानक लगती है। ये बहुत ही बड़ा और लंबे पैरों वाला पक्षी है जो 2 पैरों पर खड़ा होने पर 4 से 5 फीट की ऊंचाई तक पहुंच सकता है। इसलिए शूबिल को दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी में से एक माना जाता है। इसी तरह इस बड़े पक्षी का नाम इसकी विशाल जूते की आकार चोंच की वजह से लिया गया। अपनी लंबी और चौड़ी चोंच की वजह से ये पक्षी मछली, ईल, सांप जैसे जीव को आराम से पकड़ लेती है। इनके बारे में चौंकाने वाला फैक्ट ये भी है, ये पक्षी इतनी बड़ी, मोटे, मजबूत चोंच होने के बावजूद भी इंसानों के लिए खतरा पैदा नहीं करता है। नंबर 2, किंग वल्चर। दोस्तों, इस पक्षी कलरफुल होने के साथ साथ डरावनी होती है जो मैक्सिको से लेकर अमेज़न तक क्षेत्र में रहता है। इसके सिर और गर्दन का हिस्सा हेयरलेस है जो काफ़ी अजीब और भयानक लगती है। ये पक्षी मुख्य रूप से सड़ा गला हुआ मांस खाना पसंद करती है। आपको बता दें कि किंग वल्चर पक्षी जगत के सबसे बड़े सफाई कर्मी में से एक है क्योंकि ये मीतो सांप को खाती है। गिद्ध की इस खास प्रजाति 22 से 32 इंच तक बढ़ सकती है और इसका वजन 2.7 से 4.5 केजी तक होती है। तो वही पंख का फैलाव 4 से 7 फीट तक होती है। नंबर 3, साउदर्न कैसुआरी। दोस्तों, इस पक्षी को दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षी में से सबसे टॉप पर रखा गया। ये इतना जानलेवा पक्षी है कि अब तक कई लोगों को जान ले चुका है और ना जाने कितने लोगों को घायल कर चुका है। कैसुआरी अपने शिकार पर इतनी बुरी तरीके से हमला करती है कि पल भर में ही शिकार के खाल नोचकर मांस बाहर निकाल देती है। इसको जू में रखना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि जू कीपर पर लगातार हमला होते रहते हैं। सबब से कैसुआरी इतने हिंसक और गुस्से प्रवृत्ति की होती है कि कई बार तो आपस में ही बुरी तरह से झड़प कर बैठती है। नंबर 4, ग्रेट पोटू। दोस्तों, ये अजीब सा दिखने वाला पक्षी को ग्रेट पोटू नाम से जाना जाता है। इसका शरीर ग्रे, ब्लैक और ब्राउन रंग की मिश्रण से होता है जिसके कारण इसका रंग पेड़ की छाल से मिलता जुलता है। जब ये पक्षी सूखे पेड़ पर बैठा होता है तो इसे पहचानना मुश्किल हो जाता है। ग्रेट पोटू एक रात्रिचर प्रजाति है यानी कि रात में शिकार करने वाला। ये पेड़ की शाखा पर बैठकर खुद को छुपाने में अपना दिन बिताती है। आमतौर पर दिन के टाइम में इनके आंखें आधे बंद होती है और टूटी हुई पेड़ के शाखा पर बैठना पसंद करती है। जैसे जैसे दिन ढलने लगता है और रात होने लगती है तब ये पक्षी जागती है और उस वक्त उनकी आंखें देखी जा सकती है। अपनी बड़ी बड़ी आंखों की मदद से पोटू अंधेरों में पतंग और दूसरे उड़ने वाले कीड़े मकोड़ों को पकड़ने में आसानी होती है। तो दोस्तों, आखिर में नंबर 5 पे है मेरब्यू स्टॉक। अफ्रीका महादेश में पाए जाने वाला इस पक्षी का काफ़ी भद्दा है। इनकी सैर देखकर ऐसा लगता है जैसे किसी ने कीचड़ फेंक दिया है। तो वही दूसरी तरफ इनकी गर्दन पर लटकता हुआ मांस का लाल टुकड़ा इन्हें डरावनी बनाता है। यही वजह है कि मार्पियो को दुनिया का सबसे बदसूरत पक्षी में से एक माना जाता है। लेकिन मज़ेदार बात यह है कि इनकी गर्दन पर जो लाल रंग का टुकड़ा होता है ये बड़े काम के होते हैं। आकार के मामले में ये पक्षी लगभग 150 सेंटीमीटर तक बड़े और 8 केजी तक वजनी होती है। इनकी आहार में मुख्य रूप से सड़ा हुआ मांस, मछली, मेंढक, टिड्डियाँ और सांप शामिल है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको कौन सी पक्षी अच्छी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता सकते हो।